गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त सुंदर। आज हम बात करेंगे टेपिटो के बारे में। अगर टेपिट एडजस्टमेंट प्रॉपर तरीके से नहीं होता तो कार के अंदर क्या क्या प्रॉब्लम आती है, उन प्रॉब्लमों के बारे में जानेंगे। क्योंकि कार के अंदर टाइमिंग जब हम मिलाते हैं तो उसके साथ ही हमें टेपिट एडजस्टमेंट भी करने होते हैं, और टेपिट जब एडजस्टमेंट प्रॉपर तरीके से होते हैं उससे ही हमारी गाड़ी के अंदर परफॉर्मेंस आती है। अब होता क्या है, टेपिट खराब होने से टेपिट मिलते हैं हमारे वालों के द्वारा। जो हमारी रोकर आराम होती है या हमारे टेपिट नॉर्मल्स होते हैं, उनके अंदर क्या होता है, हम उनमें टेपिट एडजस्टमेंट करने की सिम डालते हैं या स्क्रू ड्रायर से उसे एडजस्ट करते हैं फ्लैर गेज की सहायता से। अब क्या होता है कि जैसे ही आपका टेपिट है या आपका कार के अंदर वाल है, वाल अगर ख़राब हो गए या वाल के अंदर पिले आ गई, जो कि हमारे अंदर वाल होते हैं, सीट खराब हो गई। इंजन जब चलता है तो क्या होता है, बारी बारी ऊपर नीचे होता है, तो गर्म होने से क्या होता है, अंदर जो हमारा हेड है, जो हमारा पूरा हेड है, हेड के अंदर हमने सीट लगाई हुई होती है जिसे हम बोलते हैं वाल सीट। वाल सीट क्या होती है, वो घिस जाती है। घिस जाती है तो क्या होता है, हमारा वाल टाइट हो जाता है। और वो वाल टाइट कौन से वाले होते हैं, एग्जॉस्ट वाले। क्योंकि एग्जॉस्ट वाल के अंदर क्या होता है, सबसे ज़्यादा गर्माहट पैदा होती है, क्योंकि वहाँ से गैस से निकलती है। गैस निकलने से एग्जॉस्ट वाल ज़्यादा गर्म होते हैं, जिस कारण से वो हमारे वाल खराब हो जाते हैं। तो उसको क्या करना होता है, या फिर हमारी जो वाल सीट के बाद दूसरी आती है वाल गाइड। वाल गाइड में अगर प्ले आ जाती है तो वाल क्या होगा, प्ले हो जाएगी तो सीट पे प्रॉपर नहीं बैठेगा। जब सीट पे प्रॉपर नहीं बैठेगा तो क्या होगा, तो वहाँ से गैसें निकल जाएगी या गैसें लीकेज हो जाएगी। तो गैसें जब लीकेज हो जाएगी तो क्या होगा, हमारी पावर, जो इंजन पावर डेवलपमेंट करता है पिस्टन के द्वारा, जो पावर होती है वो ख़राब हो जाएगी। उसके अंदर क्या होगा, पावर नहीं रहेगी। अगर उसमें प्ले आएगी तो उसमें क्या आवाज़ जनरेट होगी। इससे क्या होगा, ब्लैक स्मोक आएगा। ब्लैक स्मोक आने से इंजन के अंदर प्रॉब्लम होगी, ऑयल अंदर जाएगा, क्योंकि सील कट जाने से भी दिक्कत होगी। क्योंकि उसमें प्ले आएगी तो ऊपर ऑयल सील लगी हुई होती है, वाल ऑयल सील, वो ख़राब हो जाएगी। तो इस कारण से हमारे इंजन के अंदर वाल का प्रॉपर तरीके से सेट रहना बहुत ज़रूरी है। वाल की सीट खराब नहीं होनी चाहिए, अगर ख़राब है तो नई चेंज करनी होती है। वाल की गाइड्स अगर ख़राब है, उसमें प्ले आ गई है, तो उन्हें दूसरा चेंज करना पड़ेगा। वाल हमारे कट जाते हैं, जहाँ बार बार चलते हैं वहाँ पे वाल भी घिस जाते हैं, या हमारी जो टिप होती है वालों की वो ख़राब हो जाती है, जिससे हमारे वाल की इंजन की परफॉर्मेंस में प्रॉब्लम आती है। गाड़ी पिकअप लेना बंद कर देती है और गाड़ी इंजन नॉकिंग करना चालू कर देता है, वाल नॉइज़ करने लग जाते हैं। तो आई होप कि आपको ये वालों के बारे में पता लगा कि वालों में क्या क्या होता है। तो अगली वीडियो में हम और आगे बात करेंगे, वाल सील कैसे लगाई जाती है, कौन से पुलर से ठोकी जाती है, क्या करना होता है, कैसे लगाई जाती है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। धन्यवाद दोस्तों, मैं आपका दोस्त सुंदर।